वॉइस, आज की आवाज। जुन्नारदेव विधानसभा के अंतर्गत तामिया की निर्विरोध ग्राम पंचायत अनहोनी में कूप मरम्मत के नाम पर फर्जी बिल लगाकर राशि आहरण कर ली गई। वहीं अनहोनी के गांव कोहपानी के पंचायत के द्वारा ग्रामीणों को साफ पीने के पानी की कोई व्यवस्था नहीं है। यहां पर वर्षों से न तो कुओं की मरम्मत की गई है और न ही साफ सफाई। ग्रामीण जर्जर कुएं का गंदा पानी पीने को मजबूर हैं और पंचायत कागजों में मरम्मत के बिल लगाकर लाखों के न्यारे ब्यारे कर रही है। ग्रामीणों ने बताया कि गांव 100 घरों की बस्ती है। पेयजल की कोई व्यवस्था गांव में नहीं होने से ग्रामीण कुआं पर निर्भर हैं। ग्रामीण पिछले 7 वर्षों से गांव में नल जल योजना की मांग कर रहे हैं, पर सरपंच सचिव ध्यान नहीं दे रहे हैं। गंदा पानी होने के कारण गांव के 1 दर्जन से ज्यादा लोग बीमार पड़े हुए हैं। ग्रामीणों ने बताया कि कई बार सरपंच सचिव को इसकी सूचना दी है, पर कोई ध्यान नहीं दे रहा है। वहीं दूषित पानी पीने से प्रशासन हैजा, डायरिया जैसी बीमारी फैलने का इंतजार कर रहा है। वहीं महिलाओं का कहना है कि जो पानी हम कुएं से निकाल कर ला रहे हैं वह गंदा पानी है। वह नीला होने के कारण हमारे बच्चे बीमार हो रहे हैं। बताइए क्या नाम है? सब चरण बताइए। मेरा गला लग गया पानी पी पी के, मेरा खराश भी आने लगी, पेट में शरीर में कब्ज जम गया और इसी पानी पी पी के मेरा गला बेकाल हो गया, मेरी तबीयत खराब हो गई। गांव में यही कुआं है और कोई व्यवस्था है? गांव में कहीं कुआं नहीं है। कुआं पड़ता है तो बहुत दूर पड़ते हैं, हम उधर जा नहीं पाते। अच्छा। और घर में भी कीचल मचा है, मैं तो बहुत ही बाम रह रहा हूँ। अच्छा, कोई और व्यवस्था है पानी की? पानी की और कोई व्यवस्था नहीं है जी। अच्छा, व्यवस्था चाहिए सर हमारी तो। अच्छा ठीक है। क्या नाम है? दीनदयाल कुबरे कोहपानी। क्या समस्या है? समस्या सर हमारे गांव में प्रथम नंबर समस्या यही है कि पानी की समस्या है। अच्छा। पानी भी है तो ये कुएं का पानी पी रहे हैं, पूरा गंदा पानी है। अच्छा। हाँ, बारिश का पानी और पी पी के बीमार भी हो रहे हैं। गली का पानी। कल के दिन में एक वो घटना भी घटी है, विश्वकर्मा परिवार से एक बच्ची भी खत्म हुई है। लगभग उसकी उम्र 12-13 साल की। हेडपम्प वगैरह की व्यवस्था है? हेडपम्प है, इतनी बड़ी कोहपानी में 2 हेडपम्प हैं, वही चालू है। अच्छा। में पानी की समस्या खड़ी हो जाती गर्मी के दिनों में। क्या चाहते हो आप? ये चाहते हैं कि सर हमारे गांव में वाटर सप्लाई हो जाए तो अच्छी बात। अच्छा। ऐसी घटनाएं नहीं होनी चाहिए, ये दूसरी घटना है। अच्छा। एक घटना जो घटी थी वो उसको में पानी नहीं था, जिसके कारण वो बच्ची बच गई। अब इसमें पानी है तो पानी के कारण वो खत्म हो गई। ठीक।